Hello everyone and welcome to my channel My Mind is Art. I am Tanvi Gupta and with great pride I wanted to share this news with you all that I am a certified nutritionist now. I did my certifications recently from IAOTH, International Association of Therapists, and CPD, Continued Professional Development. So I have a diploma in diet planning and a diploma in food and nutrition. So yeah, I feel so happy to let you guys know that I am a nutritionist now, a nutrition coach now. So if you have any requirements, then you can contact me. I also have my own venture by the name of That Nutritious Glow. You can check out my website, you can check out my Insta page. I will leave all the details in the description box below and you can check them out. Whatever is your problem, maybe you want to lose weight, maybe you want to gain muscle, or if you have PCOD, PCOS, maybe you have thyroid or you have diabetes, we are the solution. You can contact me and I can help you lose weight or maybe even gain muscle. So in today's video, I am going to share with you the best fat loss diet plan, and this diet plan can be followed by anyone or everyone, female, male, 20 years old, 40 years old, anyone can follow, except for PCOS, PCOD and thyroid patients, because un logo ke liye thodi si special requirements hoti hain. So I won't share the details about that in this video, but if you want to know, then let me know. I will make another video in which I will share another diet plan for thyroid or PCOS, PCOD patients. It is a very basic plan and isme sari cheeze hamare ghar pe jo available hoti hai wo sab kuch included hai isme, usi se diet plan bana gaya hai. So everyone can follow. Isme aapke liye koi excuses nahi rahenge ki mere paas ye saman nahi tha, main market nahi ja payi, main ye nahi kar payi. Sara saman easily ghar pe available hota hai ye sabke. I want to give you all some basic guidelines jo aap sabko follow karna hai and dhyan mein rakhna hai jab aap is diet plan ko follow kar rahe honge. सबसे पहले नो चीटिंग अलाउड, नॉट एट ऑल. आप कोई भी बिल्कुल भी जरा सी भी चीटिंग नहीं कर सकते हो. आप अगर जरा सी भी चीटिंग करोगे ना, तो फिर उसके बाद आपका वेट बाउंस हो जाएगा या फिर वो ढंग से शेड नहीं होगा, बिकॉज ऑफ विच फिर आप लोग मुझे ब्लेम करोगे कि बेकार डाइट है. नो यू. एक और चीज, डाइट प्लान को फॉलो करते हुए आपको ध्यान रखना है कि आप फिक्स टाइम पे सो रहे हो और फिक्स टाइम पे उठ रहे हो. यू नीड डिसिप्लिन इन योर लाइफ. ऐसा मतलब इतना भी स्ट्रिक्ट नहीं कि आप 11 बजे सोना है तो 11 बजे ही सो जाओ, बट एटलीस्ट 1 आवर विंडो रखो ऐसी वेकअप और स्लीप टाइम में. सपोज आप 10 टू 11 के बीच में सो जाओ एंड सुबह मॉर्निंग में सपोज 7 टू 8 के अराउंड आप वेकअप मतलब उठ जाओ. यू हैव टू मेंटेन दैट डिसिप्लिन इन योर लाइफ. यू हैव टू बी स्ट्रिक्ट, यू हैव टू मेक योर सेल्फ अ प्रायोरिटी. आपको रोज मिनिमम 2 to 3 liters वाटर ड्रिंक करना है. हमें कैसे पता चलता है कि हमारी बॉडी के लिए कितना वाटर इनफ है? सिंपली चेक द कलर ऑफ योर यूरिन. इफ इट इज ट्रांसपेरेंट, देन अगर आप 1 liter भी पी रहे हो तो आपके लिए इनफ होगा. होता नहीं है, बट जस्ट सेइंग. एंड मे बी यू आर ड्रिंकिंग 4 liters एंड यू आर स्टिल नॉट गेटिंग अ ट्रांसपेरेंट कलर्ड यूरिन. सो दैट इज, दैट मीन्स कि 4 liters वाटर भी आपकी इनफ नहीं है. सो आप उतना पियो जितना आपका यूरिन क्लियर पास हो रहा है. नेक्स्ट, एवरी डे मॉर्निंग यू हैव टू चेक योर वेट आफ्टर योर पूप एंड यू हैव टू लाइक मेंटेन अ टेबल ऑफ योर एवरी डे मॉर्निंग वेट. ऑल्सो गाइज, वन मोर थिंग, आपको जब आप ये डाइट प्लान फॉलो कर रहे हो तो आपको अपना 30 to 40 minutes की वॉक रखनी है. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, 30 to 45 minutes की वॉक. अब आप इसे कैसे कर सकते हो? आपका फोन आया, आपको जरूरी नहीं है पार्क में जाकर बात करनी है. आपका फोन आया किसी फ्रेंड का, आप चलते चलते बात कर लो, हो गई वॉक. ऐसे ही करके आप अपनी लॉबी है बड़ी सी घर में, आप लॉबी में वॉक कर लो. यू डोंट हैव टू मेक एक्सक्यूजेस कि ठंड है, सुबह नहीं उठा जाता, बाहर नहीं जाया जाता. नो नो एक्सक्यूजेस, स्टार्ट टुडे. एक्सक्यूजेस बहुत बना लिए, अब हम स्टार्ट करेंगे अपनी बॉडी पर वर्क करना. ऑल्सो देर आर 2 major principles दैट आई फॉलो. सबसे पहला ये कि आपको मॉडरेशन में खाना है और हर 2 hours में खाना है. आपको ऐसे नहीं कर सकते हो आपकी अभी आपने ब्रेकफास्ट 8 बजे किया, देन आप 12 से 1 बजे के बीच में लंच कर रहे हो एंड देन रात को डायरेक्ट डिनर कर रहे हो. नो, ईटिंग लेस इज नॉट द सोल्यूशन टू लूज वेट. यू कैन लूज वेट बाय ईटिंग मोर. आई बिलीव कि अगर आप हर 2 घंटे में खाओगे तो आपका स्टमक फुल रहता है, जिसकी वजह से वो अपना रिजर्वायर मेंटेन करके नहीं रखता, उसको सिक्योरिटी रहती है एंड वो अपना फैट जल्दी से शेड कर देता है. सो उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि आपको पोर्शन कंट्रोल करके खाना है. आप ये नहीं कि अगर मैंने आपको लिखा है कि आज सपोज आपके ब्रेकफास्ट में है पोहा, तो आप ऐसे नहीं कर सकते कि आप 2-3 कटोरी भर के पोहा खा रहे हो. और स्टार्ट लिटिल बाय लिटिल, आप थोड़ा सा लेके स्टार्ट करो एंड देन जैसे जैसे भूख लगे आप उसकी क्वांटिटी इंक्रीज कर दो. अगर हम ये देखें कि वेट लॉस होता कैसे है, लेट्स टॉक अबाउट दैट फर्स्ट. वेट लॉस करने के लिए सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज होती है वो होती है सिर्फ और सिर्फ कैलोरीज.
ओके, अगर आप जितनी बर्न कर रहे हो उससे ज्यादा खाओगे तो आपका वेट गेन हो जाएगा, और आप जितनी बर्न कर रहे हो उससे कम खाओगे तो आपका वेट लॉस हो जाएगा. दिस इज वेरी सिंपल, बट द डाइट, द न्यूट्रिशन इज नॉट सो सिंपल. आई बिलीव इन द प्रिंसिपल कि फूड इज मोर देन द कैलोरीज यू ईट. फूड हैज न्यूट्रिशन. आपको फूड, आप अगर आप एक बात, सिंपली एक बात सोचो कि आप, हमने कैलोरीज देख के, अगर आप वेट लॉस कर रहे हो, आप कैलोरीज मॉनिटर करके वेट लॉस कर रहे हो, तो उसके बाद सपोज एक बर्गर आपकी डेली कैलोरी रिक्वायरमेंट में फिट हो जाता है, आप रोज बर्गर खाओगे तो उससे आपको कोई न्यूट्रिशन मिलेगा नहीं. आपकी बॉडी का वेट तो लूज हो जाएगा लेकिन बॉडी भी तो खराब हो जाएगी, एकदम जंकयार्ड बन जाएगी, बिकॉज दैट इज जंक फूड. मैं ये नहीं कहती कि आपको बर्गर नहीं खाना, मैं खुद बर्गर खाती हूँ, मैं फ्राइज खाती हूँ, मैं पिज्जा खाती हूँ, पास्ता, मैक्रोनी, आई ईट एवरीथिंग, बट इन मॉडरेशन. ये नहीं कि मैं रोज खा रही हूँ, बट जब कभी लाइक मे बी ट्वाइस अ मंथ, दैट्स इट. जब कभी जैसे मन करता है तो आई ईट, बट इन मॉडरेशन एज आई सेड. आपको अपना फूड हमेशा न्यूट्रिशियसली चूज करना पड़ता है. एंड या आई थिंक दैट्स इट. नाउ लेट्स स्टार्ट विद अ डाइट प्लान. ओके, तो सबसे पहले जैसे ही आप उठोगे, विद इन हाफ एन आवर आपको लेनी है अपनी मॉर्निंग ड्रिंक. मॉर्निंग ड्रिंक के ऑप्शंस है, सबसे पहले है एप्पल साइडर विनेगर का शॉट, 1 tablespoon एप्पल साइडर विनेगर इन वॉर्म वाटर एंड यू हैव टू कंज्यूम इट लाइक दैट. नेक्स्ट ऑप्शन इज आप ले सकते हो फ्लैक्स सीड्स वाटर, 1 tablespoon फ्लैक्स सीड्स को रात को एक नॉर्मल ग्लास में पानी में मिक्स करके आप रख दो, सोक होने दो, एंड देन सुबह उसी पानी को गर्म करके यू हैव टू कंज्यूम दैट. फ्लैक्स सीड्स भी खा जाने आपको. एंड द थर्ड ऑप्शन इज सिंपल, वेरी बेसिक, हनी लेमन वाटर. एक ग्लास पानी में आपको आधा नींबू या एक नींबू डालना है, एक चम्मच हनी डालना है, एंड उसको गर्म करके वो आपको कंज्यूम करना है. अलॉन्ग विद द मॉर्निंग ड्रिंक यू ऑल्सो हैव टू कंज्यूम ओवरनाइट सोक्ड ड्राई फ्रूट्स, विच विल इंक्लूड 5 almonds, 2 pieces ऑफ वॉलनट्स, दैट्स इट. ये आपकी मॉर्निंग ड्रिंक है. अगर आप ड्राई फ्रूट्स नहीं खाना चाहते तो आप फ्रेश फ्रूट भी खा सकते हो. फ्रेश फ्रूट कैन बी एनीथिंग लाइक अ बनाना और एन एप्पल. ये आपको इंस्टेंट एनर्जी बूस्ट देगा. वन मोर थिंग, आपको सुबह उठते ही चाय नहीं कंज्यूम करनी है, कॉफी नहीं कंज्यूम करनी है. चाय, कॉफी आर जस्ट स्टिम्युलेंट्स जो आपका बीपी एकदम राइज कर देते हैं, एंड कुछ बेनिफिट नहीं मिलता आपको चाय कॉफी से, न्यूट्रिशन ही नहीं होता उसमें कुछ. सो या, मॉर्निंग ड्रिंक एंड ड्राई फ्रूट से आपको अपने दिन की शुरुआत करनी है. After that, after 2 hours of having your morning drink, you have to have your breakfast. Maximum 2 hours, 1.5 hours से 2 hours के बीच में आप अपना breakfast consume कर सकते हो. So for the breakfast, I have so many options. आप ले सकते हो vegetable poha, vegetable upma, 4 to 5 idlis with coconut की चटनी, जवे, stuffed parantha, which can be of paneer or aloo pyaz. You can have chilla, which is besan ka chila or moong dal ka chila. एनीथिंग. आपको अगर टी लेनी है तो आप ब्रेकफास्ट में टी ले सकते हो, लेकिन अर्ली मॉर्निंग नहीं लेनी है टी. बेड टी बंद कर दो, बिल्कुल नहीं लेनी है. आपको टी लेनी है या कॉफी लेनी है, आप मॉर्निंग ब्रेकफास्ट के साथ आप ले सकते हो. सो ये आपके ब्रेकफास्ट के ऑप्शंस थे. एक बात का और ध्यान रखना, जैसा मैंने कहा था, पोर्शन कंट्रोल. आपको हमेशा पोर्शन कंट्रोल करके ही खाना है. ओके, सो नाउ आफ्टर हैविंग योर ब्रेकफास्ट, लेट्स मूव ऑन टू द मिड ब्रेकफास्ट मील. Which you will eat around 2 to 2.5 hours after having your breakfast. अब mid breakfast में आप कोई भी fresh fruit ले सकते हो, guava, apple, orange, चीकू आएंगे अभी, आप चीकू भी ले सकते हो, या फिर आप ले सकते हो लस्सी, नमकीन लस्सी, not मीठी लस्सी, नमकीन लस्सी, आप छाछ ले सकते हो, आप coconut water ले सकते हो. या देर आर सो मेनी ऑप्शन जो आप मिड ब्रेकफास्ट में कंज्यूम कर सकते हो, या फिर आप कच्चा गोला भी ले सकते हो अगर आपके घर में अवेलेबल है. कच्चे गोले का एक इतना 30 grams का पीस वो आप खा सकते हो. दैट इज रियली रियली न्यूट्रिशियस. बहुत ही ज्यादा अच्छा न्यूट्रिशन होता है कोकोनट में. सो आफ्टर हैविंग योर मिड मॉर्निंग स्नैक, आप लोग नेक्स्ट लेट्स मूव ऑन टू लंच. अब लंच में क्या खाना है हमें? लंच में आपके पास, जब भी आप लंच कर रहे हो, अपनी प्लेट में वैरायटी रखो 3 to 4 items मैक्सिमम. 3 to 4 items आप लंच में इजीली कंज्यूम कर सकते हो. अब फर्स्ट ऑप्शन है दाल, रोटी, चावल, कर्ड एंड सैलड. लंच में एक बात आप ध्यान रखो, दही जरूर खानी है, एक कटोरी दही रोज खानी है. लंच या फिर ब्रेकफास्ट में यू हैव टू ईट 1 कटोरी दही एवरी डे. कर्ड में बहुत अच्छा गुड बैक्टीरिया होता है, इट इज अ प्रोबायोटिक एंड इट इज वेरी गुड फॉर योर हेल्थ, गट हेल्थ, एंड वैसे भी उसमें बहुत ज्यादा न्यूट्रिशन होता है. सो इट इज रियली रियली गुड. आपके घर में कभी राजमा छोले चावल बने तो आप वो भी खा सकते हो. एक कटोरी राजमा, 1 से 1.5 कटोरी चावल, उसके साथ दही ले लो, उसके साथ सैलड ले लो, यू हैव अ होलसम मील रेडी. राजमा में बहुत ज्यादा फाइबर होता है, प्लस प्रोटीन भी अच्छा होता है, तो इट इज वेरी गुड. नेक्स्ट ऑप्शन है आप सिंपली एक दाल लो, एक रोटी लो, एक सब्जी लो, सैलड एंड कर्ड. अगेन अ वेरी न्यूट्रिशियस एंड होलसम मील.
नेक्स्ट ऑप्शन इज बेसन का चीला. अब बेसन का चीला वेजिटेबल्स के साथ लोडेड बनाओ, मस्त एकदम दही के साथ खाओ, अमेजिंग, इट टेस्ट सो डिलिशियस, ट्रस्ट मी. एंड लास्ट ऑप्शन में एक और देना चाहूंगी आपको, ब्राउन ब्रेड सैंडविच का. ब्राउन ब्रेड सैंडविच, दो ब्राउन ब्रेड लो, उसमें खीरा, टमाटर, प्याज, पनीर, शिमला मिर्च, जो भी आपको वेजिटेबल्स लगानी है आप लगाओ एंड उसको खाओ, इट टेस्ट सो यम्मी. उसमें आप 1 टेबलस्पून और 1/2 टेबलस्पून बटर यूज कर सकते हो, बट मेयोनीज नहीं हम यूज करेंगे. यू कैन यूज 1 to 1/2 to 1 टेबलस्पून ऑफ बटर. ओके, सो नाउ आफ्टर हैविंग योर लंच, लेट्स मूव ऑन टू योर इवनिंग स्नैक. अब इवनिंग में लंच के बाद आफ्टर 2 आवर्स आपको कभी कभी हमें होता है कि बहुत ज्यादा भूख लग रही है, तो आप इवनिंग में बिफोर 5 PM अगर आप अपना इवनिंग स्नैक ले रहे हो तो आप चाय पी सकते हो. आफ्टर 5 PM हम चाय नहीं लेंगे, अगेन नो, चाय कॉफी दोनों चीजें कुछ भी नहीं. बिफोर 5 PM आप चाय ले सकते हो, आपको लेनी अपने इवनिंग स्नैक में 1 कप चाय आप ले सकते हो. अब उसके साथ इवनिंग स्नैक में हम और क्या लेंगे, आप रोस्टेड मखाना, रोस्टेड चना, रोस्टेड पीनट्स, चीज क्यूब. अगर आपको भेल पूरी लेनी है, 1 कटोरी भेल पूरी लो, बड़ा मजा आता है, बहुत टेस्टी लगती है. और आप कोई फ्रेश फ्रूट भी ले सकते हो. दोबारा हमें बहुत ज्यादा फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स खाने होते हैं, ये तो सबको ही पता है, आप लोगों को पता ही होगा. एल्स यू कैन ऑल्सो टेक, अगर आपने लंच में सैलड नहीं लिया तो आप इवनिंग में सैलड ले सकते हो, खीरा, टमाटर, मूली, गाजर, इट टेस्ट अमेजिंग. उस पर नींबू और चाट मसाला डाल के खाओ, मजा आ जाता है. सो या नाउ आफ्टर योर इवनिंग स्नैक खा लिया, तो अभी तक तो वैसे ना आपको भूख लगेगी नहीं, क्योंकि हम हर 2 आवर्स में कुछ ना कुछ खा रहे हैं, तो भूख लगती नहीं है जनरली, बट स्टिल ओके. सो नाउ लेट्स मूव ऑन टू डिनर. आफ्टर 2 or 2.5 hours ऑफ योर इवनिंग स्नैक हम लोग डिनर कंज्यूम करेंगे. ऑल्सो डिनर जो है हमारे सोने से 2.5 घंटे पहले कंज्यूम होना चाहिए, 2 या 2.5 घंटे पहले सोने से अपना डिनर कर लो फॉर श्योर. डिनर में आप क्या क्या खा सकते हो, डिनर में आप सिर्फ 2 आइटम्स रखो अपना, 2 या 3 आइटम्स एक प्लेट में. सबसे पहले आप ले सकते हो अ बोल ऑफ पपाया प्लस गुआवा. नेक्स्ट यू कैन टेक दाल एंड सब्जी एंड रोटी. नेक्स्ट यू कैन टेक सिंपली रोटी, सब्जी, दही. अगर आप लोग खाते हो दही, खानी नहीं चाहिए, बट इफ यू लाइक इट देन यू कैन ईट. नेक्स्ट यू कैन ऑल्सो ईट दाल प्लस चावल, बहुत टेस्टी लगते हैं दाल चावल, उसमें 1 चम्मच घी डाल के, इट टेस्ट सो ग्रेट. एंड येस, घी इज नॉट बैड, सो प्लीज डोंट कम एट मी, घी बहुत टेस्टी होता है, बहुत हेल्दी होता है, बहुत न्यूट्रिशियस होता है. या लास्ट ऑप्शन विच आई वुड लाइक टू गिव यू फॉर डिनर इज क्लियर सूप, वेजिटेबल क्लियर सूप. सारी वेजिटेबल्स को रोस्ट करो, थोड़ा सा फ्राई करो एंड देन उसमें पानी डाल के मसाला डाल दो एंड योर वेजिटेबल क्लियर सूप इज रेडी. विनेगर एड कर लो थोड़ी सी खटास के लिए, इट टेस्ट सो ग्रेट. सारी वेजिटेबल्स लग जाती हैं उसमें, ब्रॉकली, अनियन, कैबेज, टोमेटो, बीन्स, कैरेट, कैप्सिकम, स्वीट कॉर्न, पनीर, सब कुछ डाल के इतना टेस्टी सूप लगता है. सो या आफ्टर हैविंग योर डिनर, डिनर में बहुत सारे ऑप्शन थे, मजे से आप लोग अपना डिनर कर सकते हो. उसके बाद डिनर के बाद आफ्टर 2 आवर्स और मे बी जस्ट 1/2 आवर बिफोर स्लीपिंग आपको लेनी अपनी नाइट ड्रिंक, विच कैन बी हल्दी मिल्क. चीनी डालनी है 1 चम्मच चीनी डाल सकते हो, नहीं डालनी फीका लो. मेरे को फीका दूध बहुत पसंद है तो मैं हल्दी वाला दूध अपना फीका ही पीती हूँ. या फिर अगर आपको दूध नहीं लेना तो आप जीरा या हल्दी टी ले लो. ओके, अब ये जीरा टी या हल्दी टी बनानी कैसी है, आपको 2 कप पानी लेना है, उसमें 1 चम्मच जीरा डालना है या फिर थोड़ी सी पिंच ऑफ हल्दी डालनी है, हल्दी रूट डालनी है. एंड देन जब तक वो 2 कप पानी से 1 कप पानी ना हो जाए तब तक आपको उसे बॉइल करना है. एंड आफ्टर इट इज़ डन यू हैव टू सिप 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 एंड ड्रिंक. अगर आप जीरा टी लोगे तो आपकी बहुत ज़्यादा गैस पास होगी, बहुत ज़्यादा अच्छा है जीरा फॉर आर गैस्ट्रिक इशूज एंड या इट्स ग्रेट. अब आपकी नाइट ड्रिंक हो गई है, अब 1/2 घंटे बाद आपको सो जाना है एंड देन सुबह उठ के फिर से फिक्स टाइम पे फिक्स्ड गैप में आपको उठना है एंड देन फिर से अपनी डाइट फॉलो करनी है. सो यही था मेरा बेस्ट फैट लॉस डाइट प्लान, आप लोग इसे फॉलो करो 1 मंथ के लिए. रोज वेट मॉनिटर करना सुबह उठते ही आफ्टर पूक एंड डू लेट मी नो योर रिजल्ट इन द कमेंट सेक्शन बिलो. आई विल श्योरली वेट फॉर यू गाइज टू अपडेट द रिजल्ट. अगर देखो इसमें कुछ भी मैंने आपको ये नहीं कहा कि आपको सैलड खानी है, फैट कटर ड्रिंक है, फैट कटर जूस है, बिकॉज मैं उन चीज़ों में बिलीव ही नहीं करती. सब कुछ अपना घर का अच्छा खाना खाकर ही हमारा वेट लॉस हो सकता है. बट ऑल्सो मेक श्योर कि आप इसके अलावा कुछ कंज्यूम ना करो. आप जरा सभी एक मिठाई का पीस भी एक्स्ट्रा कंज्यूम कर लोगे ना, आपका वेट लॉस नहीं होगा. कुछ भी है आपको हमेशा ध्यान रखना है एंड ऐसे ही फॉलो करना है रिलीजियसली, एकदम डिसिप्लिन में, एंड आपका वेट लॉस जरूर होगा. डू शेयर योर रिजल्ट्स इन द कमेंट्स बिलो और यू कैन ऑल्सो फॉलो मी ऑन माई इंस्टाग्राम बाय द नेम ऑफ दैट न्यूट्रिशियस ग्लो _. सबकी सारी डिटेल्स लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी. ओके, सो दैट्स इट फॉर टुडेज वीडियो गाइज. आई होप यू एंजॉयड दिस वीडियो. मेरे को बहुत खुशी होती है ये बताते हुए कि मैं एक सर्टिफाइड न्यूट्रिशनिस्ट हूँ एंड आप लोग भी मुझे अप्रोच कर सकते हो इफ यू वॉन्ट हेल्प विद दैट. आई सी यू माई नेक्स्ट वन गाइज, टिल देन बाय बाय, टेक केयर.